दोस्तों मैंने आज ही घर पर ही हवा खाने वाला बना लिया है। ये देखो, तुमसे भी अच्छा है, ये मुझे दे दो। बिल्कुल नहीं गरीबों, तुम निराश मत हो, मैं कुछ पैसों से बंदोबस्त करता हूँ। दोस्तों मैंने अपनी मुर्गी बेच दी है, अब मैं लकड़ी खरीद सकता हूँ। आज मैं अपनी पत्नी के लिए लकड़ी से घर पर ही हवा खाने वाला बनाऊंगा, क्योंकि मेरे पास इतने पैसे नहीं है कि बाजार से खरीद सकूँ। पहले आराम से इसकी डिजाइन बना देता हूँ। अब इसकी अच्छे से कटाई कर लेता हूँ। अब इससे फिनिशिंग दे देता हूँ। अब इस पर कलर कर देता हूँ। दोस्तों आज अपनी दादी के लिए इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों ये रेडी हो चुका है। यह लो, मैंने देखो क्या बनाया है। ये तो हवा खाने वाला है, ये तो बहुत ही अच्छा है।